हमें हिचकी क्यों आती है? क्या सच में कोई हमें याद कर रहा होता है? यह एक आम मान्यता है, लेकिन विज्ञान कुछ और कहता है। हिचकी तब आती है जब हमारे शरीर की डायफ्राम नाम की मांसपेशी अचानक सिकुड़ जाती है। डायफ्राम सांस लेने में मदद करता है। जब यह अचानक सिकुड़ता है तो हम तेजी से सांस अंदर लेते हैं और उसी समय गले का हिस्सा अचानक बंद हो जाता है। इसी वजह से हिक की आवाज आती है। हिचकी के कई कारण हो सकते हैं, जैसे बहुत जल्दी खाना, पेट में गैस बनना या अचानक तापमान में बदलाव। यानी हिचकी एक शारीरिक प्रतिक्रिया है। इसका किसी के याद करने से कोई संबंध नहीं है। ऐसी ही सटीक और वैज्ञानिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें।